हेलो दोस्तों, मैं हूं सामिम। तो देखिए मेरे पास एक टीजी ब्लूटूथ स्पीकर है। देखिए इसका जो प्रॉब्लम है, चार्ज नहीं हो रहा है। देखिए यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट है। देखिए चार्ज नहीं हो रहा है। तो इसका प्रॉब्लम क्या है? इसका प्रॉब्लम चार्जिंग पोर्ट है या सर्किट है, वो देखते हैं। तो पहले इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए दो स्क्रू है, स्क्रू को ओपन करना है। तो देखिए ओपन कर लिया। अब देखते हैं सर्किट का प्रॉब्लम है या चार्जिंग पोर्ट का है। ओके, तो यहाँ पर देखिए दोनों नाट है। नाट को यहाँ से खोल लेते हैं। तो मेरा वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करिए। तो मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए ये सर्किट है और ये जो है चार्जिंग पोर्ट है। यहाँ पर देखिए ये जो सॉकेट है, सॉकेट यहाँ पर शॉर्ट सर्किट है। तो पहले ये सॉकेट को खोल लेते हैं। देखिए यहाँ पर प्लस और माइनस पिन डैमेज हो चुकी है। तो ये सॉकेट चेंज करूँगा। उसके बाद देखते हैं चार्ज होता है या नहीं। आप इसको सर्किट पे लगा दूंगा। अब देखिए चार्जिंग पोर्ट सर्किट पे लगा दिया। फिटिंग करके देखते हैं चार्ज होता है या नहीं। अब चार्जिंग लगा के देखते हैं। देखिए चार्जिंग हो रहा है। तो इस तरह प्रॉब्लम आपके पास आता है तो चार्जिंग पोर्ट को अच्छी तरह से देखिए। शॉर्ट सर्किट है तो चार्जिंग पोर्ट को चेंज कर दीजिए। तो मेरा वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करिए। मेरा चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज का वीडियो यहीं पर, मिलते हैं अगले वीडियो पे। तब तक के लिए बाय।